वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स ऑन माय यूट्यूब चैनल बायोलॉजी विद धर्मवीर। दिस इज धर्मवीर सिंह एंड टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। डियर स्टूडेंट्स, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मीन्स द फॉर्मेशन ऑफ गैमिट्स, मीन्स दोज रिप्रोडक्शन दैट इज कैरीड आउट बाय द फॉर्मेशन ऑफ गैमिट्स एंड दिस गैमिट्स आर फाउंड बाई टू डिफरेंट इंडिविजुअल्स एंड दिस different individuals have different reproductive organs or sex organs. One of the reproductive organ or one of the individual is called as male individual, their reproductive organ is called as male reproductive organ, and another individual is called as female individual and their reproductive organ is called as female reproductive organ. If we discuss about the plant, then in the case of the plant, the male reproductive organ is called as stamen. In the case of female, the reproductive organ is called as pistil or carpel. And just like that, in the case of the humans, the male reproductive organ is called as testes. And in the case of the female, the reproductive organ is called as ovaries. And this ovary is responsible for the production of female gamete, that is called as ovum or egg. And the male reproductive organ responsible for the production of the male gamete, that is called as sperm. Okay, so in the case of sexual reproduction, two different individuals are participate. One of them is called as male and another is called as female. Okay, male organism forms male gamete as we see, and female form the female gametes, and these two gametes have the exact half number of chromosomes. If we discuss about the humans, then humans have and we have 46 chromosomes in our vegetative cells. But in the case of gametes, we have half number of chromosomes in the case of male gamete and half number of chromosomes in the case of female gamete. And when both the gametes are fused, the process is called as fertilization. And after the fertilization, the new cell is formed, that is called as zygote. What is called as zygote. And in the case of zygote, half number of male and half number of females are joined together and they form 46 chromosome, and this is the first cell of any individual. Or zygote hi beta naye individual ka pehla cell hota hai, that is formed after the fusion of the male and female gametes. Okay, now we are going to discuss about how this male and female gametes are formed, ki ye male aur female gamete kaise bante hain. Okay, so in the case of our germ cells or in the case of our reproductive organs, a cell division takes place, that is called as reduction division or meiosis. Beta, us division ko hum naam dete hain reduction division or meiosis. In the case of meiosis, the cells that have the 46 chromosomes are divided and form four cells, and each cells have half number of chromosomes than their parent cell. और सारी सेल्स का बेटा क्रोमोसोम नंबर अपने पेरेंट सेल से, पेरेंट सेल थी और डॉटर सेल थी, जो डॉटर सेल्स होती हैं उनके अंदर क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाता है देन कंपेयर टू देयर पेरेंट सेल. दीज फोर सेल्स आर कॉल्ड एज गैमिट्स. इन चारों सेल्स को हम गैमिट बोलते हैं. दिस इज कॉल्ड गैमिट मदर सेल, जिसको हम गैमिट मदर सेल बोलते हैं. क्रोमोसोम नंबर हाफ होने की वजह से द डिवीजन इज ऑल्सो कॉल्ड इज रिडक्शन डिवीजन, मीन्स क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो गया. दीज सेल्स आर ऑल्सो कॉल्ड इज मियोसाइट्स. अब हम इन्हीं को, अगर ये मेल के अंदर हुआ है, अगर मेल के टेस्टिस में हुआ है, देन दे आर कॉल्ड इज स्पर्म. और अगर ये फीमेल के ओवरी में हुआ है तो इन्हीं को बेटा हम क्या नाम दे देंगे, ओवम. ओके, दे आर कॉल्ड इज ओवम. नेक्स्ट, सो द गैमिट्स हैव हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स ऑफ द पेरेंट सेल. When the haploid male and female gamete fuse together, a diploid zygote, जो बेटा अभी आपको हमने explain किया था, is formed and the process is called fertilization. The next generation receive half the chromosomes from their parent mother and half of the chromosome from their parent father. This increases the chance of the variation in the next generation, because variation are most important for us. Due to the absence of variation, any individual unable to survive in the changing environment, because we see that the number of changes are comes inside the environment. Beta, environment ke andar time to time changes hua karte hain, and these changes brings in the change to the our genetic material. Aur yahi environmental change hamare genetic material ke andar bhi change kar dete hain. This is the called as variation, aur inhi changes ko hum variation naam dete hain. What is the characteristic of the sexual reproduction? बेटा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कुछ कैरेक्टरिस्टिक पढ़ लेंगे.
इन द एनिमल्स इट इज बाई पेरेंटल मीन्स इन द केस ऑफ टू पेरेंट्स आर इन्वॉल्व. नेक्स्ट गैमिट्स आर फॉर्म मीन्स गैमिट फॉर्मेशन ओनली टेक्स इन द केस ऑफ द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. नेक्स्ट गैमिट्स आर प्रोड्यूस्ड बाय द मियोटिक डिवीजन विच आर हैप्लॉयड. हैप्लॉयड मीन्स हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम. वी आर जनरली डिप्लॉयड मीन्स हैव टू एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स बट इन द केस ऑफ गैमिट्स ओनली एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आर प्रेजेंट. मीन्स आई कैन एक्सप्लेन मोर मीन्स इन अवर डिप्लॉयड सेल्स सच टाइप ऑफ अरेंजमेंट ऑफ क्रोमोसोम्स आर प्रेजेंट. बट अगर हम अपनी डिप्लॉयड सेल्स की बात करें जो 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं ऐसे प्रेजेंट होते हैं. मीन्स एक सेंट्रोमियर से दो क्रोमेटिड दोनों तरफ ज्वाइंट होती हैं दैट इज कॉल्ड डिप्लॉयड सेल और डिप्लॉयड क्रोमोसोम. लेकिन बेटा जब गैमिट बनता है तब ये सेल्स कैसी हो जाती हैं हैप्लॉयड हो जाती हैं. मीन्स क्रोमोसोम का सिर्फ एक स्टैंड रह जाता है ऐसे ही मदर के अंदर और ऐसे ही फादर के अंदर होता है. और फिर से ये दोनों आपस में फ्यूज़ करते हैं. अगर एक मदर मीन्स दूसरे इंडिविजुअल से आए होंगे एक मेल होगा साइन ऑफ द मेल एंड दिस साइन ऑफ द फीमेल और एक फीमेल गैमिट होगा और दोनों फ्यूज़ करेंगे और फिर से ही ओरिएंटेशन हो जाएगा. तो जो भी नया इंडिविजुअल होता है वो 23 क्रोमोसोम मीन्स हाफ जेनेटिक मटेरियल अपने मदर से और हाफ जेनेटिक मटेरियल अपने फादर से रिसीव करता है. नेक्स्ट द फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमिट्स फ्रॉम टू डिफरेंट पेरेंट्स टेक्स प्लेस एज अ रिजल्ट ऑफ द फर्टिलाइजेशन एंड डिप्लॉयड जायगोट इज फॉर्म. नेक्स्ट डॉटर ऑर्गेनिज्म्स आर जेनेटिकली डिफरेंट फ्रॉम बोथ ऑफ द पेरेंट्स बिकॉज ऑफ वाई बिकॉज ऑफ द कंटेंस हाफ ऑफ द क्रोमोसोम फ्रॉम वन पेरेंट्स एंड हाफ ऑफ द क्रोमोसोम फ्रॉम द अनदर पेरेंट्स. नेक्स्ट सिग्निफिकेंस ऑफ द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वॉज द सिग्निफिकेंस. बेटा सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है वेरिएशंस. ओके देखते हैं. इट रिजल्ट इन न्यू कॉम्बिनेशन ऑफ जीन्स ब्रॉट इन द जायगोट दिस इंक्रीज जेनेटिक वेरिएशंस. ओके वेरिएशंस फेवर इवोल्यूशन एंड प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द ओरिजिन ऑफ द न्यू स्पीसीज मेंटेन्स क्रोमोसोम नंबर इन फ्यूचर जनरेशन. ओके वी हैव 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम आवर ऑफस्प्रिंग्स और चाइल्ड्स ऑल्सो हैव 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम ड्यू टू द दिस गैमिट्स फॉर्मेशन ड्यू टू दिस स्पेशल टाइप ऑफ द प्रोसेस दैट इज कॉल्ड इज गैमिटोजेनेसिस. ओके नेक्स्ट फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन द केस ऑफ द फ्लावरिंग प्लांट्स. बेटा सबसे पहले हम फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर पढ़ेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. सो फ्लावरिंग प्लांट्स ऑल्सो हैव टू डिफरेंट टाइप ऑफ सेक्स ऑर्गन. वन इज कॉल्ड एज मेल सेक्स ऑर्गन दैट इज कॉल्ड एज स्टैमेन दैट इज डिवाइड टू टू पार्ट स्टैमेन सॉरी फिलामेंट एंड एंथर एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट दैट इज कॉल्ड एज पिस्टल एंड डिवाइड टू थ्री पार्ट स्टिग्मा स्टाइल एंड ओवरी. ओके लेट्स बिगिन. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन angiosperms takes place with the help of flower. The flower enclosed reproductive parts of a plant. Therefore, flowers are the reproductive organ of the plant. Okay. So, if anyone asks you what is a flower, then flower is nothing, a reproductive organ of the plant. For किसी भी plant का एक reproductive organ है that enables the reproduction. And after the reproduction, they form seeds. In most flowering plants, male and female reproductive parts are present in the same flower. Okay, those flowers that have male and female reproductive part on the same flower are called as hermaphrodite or bisexual plants or monoecious. ठीक है बेटा ऐसे flowers में male और female एक ही flower पे होते हैं ऐसे flower को हम hermaphrodite बोलते हैं bisexual बोलते हैं और monoecious बोलते हैं. तीन term हैं board exam में तीनों में से कोई ना कोई एक आ जाता है bisexual monoecious and hermaphrodite means presence of male and female reproductive organs on the same flower. Next, there are other flower in which either male or female organs is present as in case of papaya and watermelon. These are called as unisexual flowers or dioecious. Okay, next, the structure of a typical flower. Okay, beta. So, beta, jab structure ki baat karenge, then we can see that here. This is the typical flower. बेटा एक फ्लावर है दैट इज बाइसेक्सुअल फ्लावर. यहाँ पे हमने बाइसेक्सुअल फ्लावर देखा हुआ है. तो क्या करना है सेंट्रल जो पार्ट होता है इसके अंदर यहाँ पे आपको हम बना के दिखाते हैं. सबसे पहले अगर हमको फ्लावर बनाना है तो उसका सेंट्रल पार्ट बनाते हैं दैट इज सेंट्रल पार्ट. अपर टिप इज कॉल्ड एज स्टिग्मा. दिस
ट्यूब इज कॉल्ड एज स्टाइल एंड दिस सेंटर पार्ट सॉइलेंट पार्ट इज कॉल्ड एज ओवरी ओके एंड फ्रॉम दिस ओवरी थैलेमस और रिसेप्टिकल इज ज्वाइंट बेटा जिसके ऊपर ये निकला होगा वो रिसेप्टिकल ज्वाइंट रहती है और क्या होता है यहीं से हर्माफ्रोडाइट तो बेटा क्या होता है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट निकले हुए होते हैं वन सेकेंड एंड लास्ट थिंग इज दैट आई हैव पेटल्स और इसमें बेटा क्या होंगे पेटल्स होते हैं जैसे कि ये यहाँ पे दिखा हुआ है तो जैसे यहाँ पे आप देखते हैं ये बेटा यहाँ पे देखते हैं ये एंथर हैं दीज आर द एंथर्स एंड एंथर्स आर कॉल्ड एज मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट हैं इनके अंदर बेटा पॉलेंस बनेंगे दैट आर द मेल गैमिट और पॉलन को हम बेटा क्या नाम देंगे मेल गैमिट और जस्ट लाइक दैट इन द केस ऑफ फीमेल फीमेल बेटा ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है पूरा ऊपर की तरफ स्टिग्मा है ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है स्टाइल होता है और अंदर की तरफ ओवरी होती है ओवरी के अंदर भी बेटा गैमेटोजेनेसिस होगी और एग और ओवम बनेगा जो एक फीमेल गैमिट होगा तो बेटा अगर हम फ्लावर की बात करें तो फ्लावर के अंदर कितने पार्ट होते हैं द ग्रीन कलर पार्ट इज कॉल्ड एज सेपल्स व्हाट इज कॉल्ड एज सेपल और कैलिक्स सेपल और कैलिक्स सेपल का दूसरा नाम बेटा क्या होता है सी ए एल वाई एक्स कैलिक्स सेकेंड बेटा जो कलर्ड पार्ट होते हैं जो फ्लावर को कलर्ड प्रोवाइड करते हैं जो इसकी कलर्ड लीफलेट होती हैं आर कॉल्ड एज पेटल्स क्या नाम देते हैं इनको पेटल्स और दूसरा इनका नाम होता है करोला सेकेंड इज कॉल्ड एज करोला सो सेपल पेटल नेक्स्ट इज एंड्रोसियम एंड्रोसियम मीन्स मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट बेटा क्या होता है ये और स्टेमन स्टेमन बेटा स्टेमन के अंदर हम देखते हैं क्या क्या है एक तो एंथर है जैसे यहाँ पे इन्होंने बनाया है एक एंथर है और दूसरा इसका फिलामेंट है जिससे एंथर जुड़ा हुआ है एंड थर्ड पार्ट इज एंड थर्ड एंड लास्ट पार्ट इज ये आफ्टर द स्टेमन द लास्ट पार्ट इज सॉरी पिस्टल पिस्टल के अंदर तीन पार्ट होते हैं ऊपर की तरफ स्टिग्मा होता है ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर स्टाइल होता है और अंदर की तरफ ओवरी होती है दिस इज स्ट्रक्चर ऑफ द टिपिकल फ्लावर तो बेटा फ्लावर के अंदर कितने पार्ट हुए कैलिक्स करोला और मीन्स सेपल पेटल एंड्रोसियम गाइनोसियम अगर लास्ट बात करते हैं रिसेप्टिकल जिसके ऊपर फ्लावर लगा हुआ होता है और थैलेमस भी बोलते हैं अ फ्लावर इज बोर्न एट द टिप ऑफ अ स्टाल कॉल्ड द पेडिकल एक्सपेंड इंटू अ फ्लैसी सॉलिड अपर पोर्सन कॉल्ड द थैलेमस और रिसेप्टिकल ठीक है बेटा ये जो पेडिकल है जो यहाँ पे आया है पेडिकल है जो स्वेलन पार्ट है ऊपर की तरफ दिख रहा है दैट इज कॉल्ड एज थैलेमस और रिसेप्टिकल ऑल फ्लावर पार्ट्स आर अटैच टू द थैलेमस और सारे के सारे फ्लावर पार्ट थैलेमस से ही अटैच होते हैं अ टिपिकल फ्लावर कंसिस्ट ऑफ फोर मेन वर्ल्स नेमली कैलिक्स और सेपल करोला और पेटल्स एंड्रोसियम दैट इज कॉल्ड एज स्टेमन एंड गाइनोसियम दैट इज कॉल्ड एज पिस्टल एंड्रोसियम मीन्स male reproductive part and gynoecium means female reproductive parts calyx and corolla are accessory whorl beta jo do whorl hain outer do jo ghere hote hain one is calyx jo aap dekhte ho kuch mein to attached rehta hai agar aap tomatoes dekhoge to last tak jab tak fruit ban jata tab tak usme attached rehta hai agar aap rose flowers dekhoge to usme attached rehte hain aur kuch mein ye gir bhi jate hain like in the case of chilies एंड्रोसियम एंड गाइनोसियम आर द रिप्रोडक्टिव वर्ल्ड ऑफ द फ्लावर मीन्स एक्सेसरी इफ एनीवन आस्क यू हाउ मेनी वर्ल्ड्स आर इन द केस ऑफ फ्लावर देन देयर आर ओनली टू वर्ल्ड्स इन द केस ऑफ फ्लावर वन इज कॉल्ड एज एक्सेसरी वर्ल्ड एंड अदर इज कॉल्ड एज रिप्रोडक्टिव वर्ल्ड इन द केस ऑफ एक्सेसरी वर्ल्ड देयर आर टू टाइप ऑफ द स्ट्रक्चर वन इज कैलिक्स एंड वन इज करोला और सेपल और पेटल्स आर प्रेजेंट बट इन द केस ऑफ रिप्रोडक्टिव वर्ल्ड देयर आर टू सिस्टम्स आर ऑल्सो प्रेजेंट दैट आर कॉल्ड एज एंड्रोसियम और गाइनोसियम ओके कैलिक्स कैलिक्स इज द आउटर मोस्ट वर्ल ऑफ द फ्लावर इट इज फाउंड ऑफ द फाइव ग्रीन कलर्ड लीफ लाइक पार्ट्स कॉल्ड द सेपल्स देयर फंक्शन इज टू प्रोटेक्ट फ्लावर इन बड कंडीशन बेटा कैलिक्स का फंक्शन क्या है जब अभी कभी आप देखते हो जब फ्लावर बड के अंदर जब इसके अंदर बंद होता है तब इसको कैलिक्स ही अपने अंदर बंद रखता है फ्लावर कैलिक्स अपने अंदर बंद रखता है और इसको जो बाहर से आने हुए वाले कोई भी कीड़े होते हैं इनसे सफरिंग इंसेक्ट्स से इनसे बचाता है करोला करोला बेटा फ्लावर को कलर प्रोवाइड करता है देखते हैं करोला करोला इज फाउंड ऑफ द कलर्ड पेटल्स दे लाई इनर टू द कैलिक्स और सेपल दे आर फाउंड इन वेरियस कलर्स दे आर ब्राइट कलर सर्व टू अट्रैक्ट द इंसेक्ट फॉर द पॉलिनेशन बेटा जो पेटल्स का कलर होता है
ये क्यों होता है? बिकॉज ऑफ दे अट्रैक्ट द इंसेक्ट्स फॉर द पॉलिनेशन. इंसेक्ट आएंगे, उनके पॉलन को लेकर के जाएंगे दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा पे या सेम फ्लावर के स्टिग्मा पे डालेंगे, बाय विच पॉलिनेशन टेक्स प्लेस. नेक्स्ट थिंग इज एंड्रोसीम और मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट. एंड्रोसीम, एंड्रोसीम इज द मेल रिप्रोडक्टिव वर्ल ऑफ द फ्लावर. इट इज फॉर्म्ड ऑफ स्टेमन. दे लाई जस्ट विद इन द कोरोला. देयर मे बी सेवरल स्टेमेंस इन फ्लावर. ईच स्टेमन कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स. और ओके बेटा, जैसे भी हमने आपको बताया था फिलामेंट और स्टार्क. बेटा एक फिलामेंट होता है, अगर हमने स्टेमन को देखा था तो ऐसे बना हुआ था. जो निचला हुआ पार्ट था वो जो नीचे का पार्ट था बेटा वो स्टार्क था और फिलामेंट था. ठीक है, जो नीचे का पार्ट था वो स्टार्क और फिलामेंट था, जो ऊपर का पार्ट था वो एंथर था. तो जो स्टेमन होता है बेटा उसके दो पार्ट होते हैं, वन इज फिलामेंट और अनदर इज एंथर. द एंथर बियर्स फोर पोलन सैक्स. फोर पोलन सैक्स मीन्स इट इज बाइलोब्ड. कैसा होता है? बाइलोब्ड ऐसे ऐसे बना होता है. अगर हम बाहर से देखेंगे तो आपको ये बाइलोब्ड दिखेगा, और अगर अंदर देखेंगे तो इसके चार छोटी छोटी सी स्पोरेंजियाँ होंगी इसके अंदर. ठीक है बेटा, बाहर से हमको यही दो लोब दिखते हैं, यही दो लोब. लेकिन जब इसको हम क्रॉस सेक्शन देखते हैं अंडर द माइक्रोस्कोप, तो हमको इसके अंदर चार छोटे छोटे से सैक दिखते हैं और लोब्यूल्स दिखते हैं और फोर सैक दिखते हैं, जिसके अंदर हर के अंदर एक स्पोरेंजिया होती है. और इनका काम क्या होता है? फॉर्मेशन ऑफ द पोलन ग्रेन्स. और सब के अंदर बेटा क्या बनते हैं? पोलन ग्रेन्स बनते हैं. पोलन ग्रेन्स और मेल गैमेट्स बनते हैं. आगे देखते हैं. पोलन सैक्स. इनसाइड ईच पोलन सैक इज प्रेजेंट अ येलो पाउडरी मास कॉल्ड पोलन. पोलन कंटेंस न्यूमरस पोलन ग्रेन्स. दे आर मेल गैमिट्स. ओके, लास्ट थिंग इज गाइनोसियम और पिस्टिल. गाइनोसियम इज द फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ द फ्लावर. इट इज फॉर्म्ड ऑफ वन और मोर कार्पेल. बेटा एक या मोर कार्पेल, जो एक चीज़ है एक कार्पेल है, लेकिन सम ऑफ द ओरीज आर बाई कार्पेलरी एंड सम ऑफ द ओरीज आर मल्टी कार्पेलरी. ठीक है बेटा, जो ओरीज होती हैं इनको हम मोनो कार्पेलरी, बाई कार्पेलरी और मल्टी कार्पेलरी नाम देते हैं. जैसे आप देखते हो किसी किसी प्लांट के अंदर क्या होता है, ऐसे करके बहुत सारी ओवरीज होती हैं. ठीक है, बहुत सारी ओवरीज होती हैं, जैसे आपने वाटरमेलन के केस में देखा होगा. और सब के अंदर यहाँ यहाँ पे ओव्यूल बनते हैं. कैसा आप वाटरमेलन? ठीक है बेटा, यहाँ पे बहुत सारे ओव्यूल्स बनते हैं. डेट इज़ कॉल्ड मल्टी कार्पेलरी ओवरी. ये हर एक कार्पेल है, ये एक कार्पेल है मल्टी कार्पेलरी ओवरी. लेकिन बेटा यहाँ पे जो हम देख रहे हैं अ टिपिकल मोनो कार्पेलरी ओवरी. ठीक है, एक ही ओवरी है. ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है. ऊपर की तरफ स्टिग्मा होता है, सेंट्रल जो ट्यूब वाला पार्ट होता है स्टाइल होता है, जिसमें पॉलन ट्यूब आती है. और अंदर की तरफ बेटा क्या होता है? ओवरी होती है. ओवरी के अंदर बेटा ओव्यूल बनता है, ओव्यूल बनता है. ओके, ओवरी. स्टिग्मा, इट इज द अपर टर्मिनल पार्ट ऑफ द कार्पेलेट टू रिसीव पॉलन ग्रेन्स और मेल गैमेट ड्यूरिंग द पॉलिनेशन. स्टाइल, इट इज द मिडल लॉन्ग पार्ट ऑफ द कार्पेल विच कनेक्ट स्टिग्मा विद ओवरी. ठीक है बेटा, जो स्टाइल होती है स्टिग्मा को ओवरी से कनेक्ट करती है. ओवरी. द बेसल सोलन पार्ट ऑफ द कार्पेल इज ओवरी. ओवरी बियर सेवरल ओव्यूल्स. अ फीमेल गैमेट कॉल द ओम और एग इज प्रोड्यूस्ड इन ईच ओव्यूल. द ओवरी मे बी यूनिलोक्यूलर व्हेन देयर इज ओनली वन चैम्बर और मल्टीलोक्यूलर व्हेन देयर आर नंबर ऑफ चैम्बर्स. प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन एंड सीड फॉर्मेशन इन द कैसा प्लांट. इन द कैसा प्लांट द फर्स्ट प्रोसेस दैट इज दैट आफ्टर दैट द मीन्स वी कैन से दैट फर्टिलाइजेशन बिगेंस इज कॉल्ड एज पॉलिनेशन. जो बेटा पहला प्रोसेस होता है इट इज कॉल्ड एज पॉलिनेशन. मीन्स ट्रांसफर ऑफ पॉलन फ्रॉम एंथर टू द स्टिग्मा. इफ़ इट इज कैरिड आउट विद इन द फ्लावर. बट अगर ये सेम फ्लावर में हुआ कि सेम फ्लावर का पॉलन सेम फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर जाएगा, इट इज कॉल्ड ए सेल्फ पॉलिनेशन. लेकिन अगर ये डिफरेंट डिफरेंट मीन्स अगर ये सेम फ्लावर ये यहाँ पे देख रहे हैं जैसे कि सेम फ्लावर के बीच में हो रहा है, दिस इज देन इट इज कॉल्ड एज सेल्फ पॉलिनेशन. लेकिन अगर एक फ्लावर का यहाँ से पॉलन निकला है और दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर जाके गिरा है, इट इज कॉल्ड एज क्रॉस पॉलिनेशन. विद इन द फ्लावर्स इज सेल्फ पॉलिनेशन एंड बिटवीन द फ्लावर्स इज कॉल्ड क्रॉस पॉलिनेशन. ओके, दैट वी कैन से दैट द प्रोसेस ऑफ द रिप्रोडक्शन एंड सीड फॉर्मेशन इन प्लांट्स इंक्लूड पॉलिनेशन फर्टिलाइजेशन एंड फॉर फर्टिलाइजेशन चेंजेस और सीड एंड फ्रूट फॉर्मेशन. पॉलिनेशन,
द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन फ्रॉम एंथर टू द स्टिग्मा इज कॉल्ड पॉलिनेशन. इट इज ऑफ टू टाइप. यस, वी कैन से दैट सेल्फ पॉलिनेशन. सेल्फ पॉलिनेशन मीन्स ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन्स फ्रॉम द एंथर ऑफ टू द फ्रॉम द एंथर द स्टिग्मा ऑफ द सेम फ्लावर. एग्जाम्पल बेटा किसके इसके अंदर होता है. एग्जाम्पल मोस्ट इंपॉर्टेंट है आर्किस, ओके, और ग्राउंडनट. सेकेंड इज इंडियन सोरेल एंड थर्ड इज गार्डन बैसम. नेक्स्ट थिंग क्रॉस पॉलिनेशन. इट इज द ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन्स फ्रॉम द एंथर फ्रॉम वन प्लांट टू द स्टिग्मा ऑफ द अनदर फ्लावर ऑफ अनदर प्लांट बट ऑफ द सेम स्पीसीज. एग्जाम्पल हेम्प चाइना रोज. मीन इट इज ऑलवेज विद इन द स्पीसीज. बेटा कभी इंटर स्पेसिफिक नहीं होता, ऑलवेज इंट्रा स्पेसिफिक होता है. लाइक हेम्प चाइना रोज मैरी गोल्ड मेज एंड कास्टर. क्रॉस पॉलिनेशन में भी कंप्लीट विद द हेल्प ऑफ द इंसेक्ट बर्ड्स विंड एंड वाटर. ओके, और दिस इज द बेसिक डिफरेंस विद सेल्फ पॉलिनेशन एंड क्रॉस पॉलिनेशन. यू सिंपली टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ दिस एंड राइट डाउन इन योर नोटबुक्स. नेक्स्ट फर्टिलाइजेशन. वॉट इज अ फर्टिलाइजेशन. फर्टिलाइजेशन इज नथिंग ओनली द फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट. द फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट इज कॉल्ड एज फर्टिलाइजेशन एंड आफ्टर द फर्टिलाइजेशन जाइगोट इज फॉर्म. बट इन द केस ऑफ एंजियोस्पर्म द फर्टिलाइजेशन इज मोर कॉम्प्लेक्स. द फर्टिलाइजेशन इन द केस ऑफ एंजियोस्पर्म और फ्लावरिंग प्लांट इज कॉल्ड एज डबल फर्टिलाइजेशन. बेटा एंजियोस्पर्म के अंदर जो फर्टिलाइजेशन होता है इट इज कॉल्ड डबल फर्टिलाइजेशन एंड आफ्टर द रिजल्ट ऑफ द डबल फर्टिलाइजेशन द टू टाइप ऑफ द प्रोडक्ट्स आर फॉर्म. वन इज फॉर्म एंडोस्पर्म. बेटा एंडोस्पर्म जो फ्रूटी पार्ट होता है सीड का एंड अनदर सीड. और दूसरी बेटा चीज क्या बनती है, सीड बनती है. तो जो फर्टिलाइजेशन होता है एंजियोस्पर्म्स के अंदर तब दो चीज बनती हैं. एक एंडोस्पर्म, इसको हम सीड का न्यूट्रिशन बोलते हैं, और न्यूट्रियस मटेरियल है जो सीड को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है. और नेक्स्ट जो सीड बनता है एज अ रिजल्ट. नेक्स्ट एज अ रिजल्ट ऑफ पॉलिनेशन पॉलन ग्रेन्स इज डिपॉजिट ऑन द स्टिग्मा ऑफ द कॉर्पोरेट ग्रोज इन टू द पॉलन ट्यूब. जैसे बेटा इफ दिस इज अ स्टिग्मा, और जैसे बेटा स्टिग्मा के ऊपर कोई पॉलन ग्रेन गिरता है आकर के तो अपना पॉलन ट्यूब जर्मिनेट करना स्टार्ट करता है. अब पॉलन ट्यूब के अंदर दो स्पेसिफिक ऐसे मेल गैमेट्स होते हैं. एक मेल गैमेट बेटा पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज करेगा ओव्यूल के, और दूसरा बेटा एग सेल से फ्यूज करेगा. ठीक है, जो पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज करेगा, पोलर न्यूक्लियाई पहले ही डिप्लॉयड होता है तो ट्रिप्लॉयड एंडोस्पर्म बनाएगा, और जो एग सेल से फ्यूज करेगा जो पहले से हैप्लॉयड होती है तो वो सीड बनाएगा. क्या बनाएगा सीड, अभी आगे देखते हैं विद द डायग्राम. द पॉलन ट्यूब पैसेज द स्टिग्मा एंड ग्रोज थ्रू द स्टाइल. इट इंटर्स द ओवरी एंड देन ओवी सेक थ्रू एन ओपनिंग कॉल द माइक्रोपाइल. पॉलन ट्यूब कंटेन्स टू मेल गैमेट्स. इट इज रिलीज द टू मेल गैमेट्स इन टू द एम्ब्रियो सेक. वन ऑफ द मेल गैमेट फ्यूज विद द एग टू फॉर्म जाइगोट. दिस फ्यूजन ऑफ द मेल एंड मेल गैमेट विद द एग टू फॉर्म जाइगोट इज कॉल्ड द सिंगैमी. ओके, द नंबर ऑफ टाइम दिस क्वेश्चन इज आस्क फॉर द सिंगैमी. सिंगैमी इज द फ्यूजन ऑफ द मेल गैमेट विद द फीमेल गैमेट इन द केस ऑफ प्लांट और एनिमल्स. बेटा एनिमल्स और प्लांट के केस में जब मेल और फीमेल गैमेट फ्यूज करते हैं और जाइगोट बनता है दिस इज कॉल्ड अ सिंगैमी. द अदर मेल गैमेट फ्यूज विद टू पोलर न्यूक्लियाई टू फॉर्म द एंडोस्पर्म. द फ्यूजन ऑफ वन मेल गैमेट विद टू पोलर न्यूक्लियाई इज कॉल्ड अ ट्रिपल फ्यूजन और डबल फर्टिलाइजेशन. इसको बेटा ट्रिपल फ्यूजन और डबल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं. एज वी सी हियर फर्स्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस. ठीक है बेटा देखते हैं डबल फर्टिलाइजेशन कैसे होता है. हेयर वी सी दैट स्टिग्मा आर स्ट्राइक्स ऑन द सॉरी पॉलन्स आर कम्स ऑन द स्टिग्मा. बेटा पॉलन स्टिग्मा के ऊपर आ चुके हैं, पॉलिनेशन हो चुका है. अब पॉलन ट्यूब जर्मिनेट करती है. ओके, पॉलन ट्यूब जर्मिनेट करती है. दो मेल न्यूक्लियाई थे और ये माइक्रोपाइलर एंड की तरफ से इंटर करती है स्टिग्मा के सॉरी ओव्यूल के अंदर. अब ओव्यूल के अंदर बेटा देखते हैं सेंट्रल में दो न्यूक्लियाई इज कॉल्ड पॉलर न्यूक्लियाई. ऊपर की तरफ जो बेटा सेल्स होती हैं तीन सेल्स हमको दिख रही हैं, दैट आर कॉल्ड सिनर्जिड्स सॉरी एंटीपोडल सेल्स. जो नीचे की तरफ तीन सेल हैं उसमें जो दो सेल हैं दैट आर कॉल्ड एज सिनर्जिड, और जो सेंट्रल की सेल है उसको बोलते हैं एग सेल. तो बेटा क्या होता है, जो दोनों मेल न्यूक्लियाई हैं एक फ्यूज कर जाता है पोलर न्यूक्लियाई से
और बनाता है एंडोस्पर्म, जैसा कि यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है। एक पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज कर जाता है, यहाँ पे एक पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज कर रहा है, हियर पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज किया तो ट्रिपल फ्यूजन, क्योंकि तीन न्यूक्लियस आपस में आ गए तो ट्रिपलॉइड स्ट्रक्चर बना, दैट इज कॉल्ड एज एंडोस्पर्म। और एक बेटा स्ट्रक्चर बनता है, इज कॉल्ड एज जायगोट। जब बेटा एक मेल गैम्यूट, यहाँ पे भी देखकर दो न्यूक्लियस दिख रहे होंगे, वन वन मेल गैम्यूट फ्यूज विद अ एग सेल, देन इट इज कॉल्ड एज सिंगैमी, एंड आफ्टर सिंगैमी जायगोट इज फॉर्म। सो व्हाट आर पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस वी कैन सी हियर, द पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ सीड। दीज चेंजेस आर जायगोट डिवाइड सेवरल टाइम्स टू फॉर्म एन एम्ब्रियो विद द ओव्यूल, विद इन द ओव्यूल। ठीक है बेटा, जायगोट क्या करता है, एम्ब्रियो में अल्टीमेटली किसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाएगा। अच्छा बेटा, यहाँ पे एक चीज़ हमने नहीं थी, फ्रूट कैसे बनेगा। अब देखो बेटा, फ्रूट कैसे बनेगा, यहाँ पे सीड और एंडोस्पर्म सारा कुछ बन जाएगा, बट दीज फ्लावर्स लूजेज इज सेपल्स पेटल्स एक्सेट्रा एंड इनक्लोज दिस ओवरी वॉल, और ओवरी वॉल बेटा यहाँ से इनक्लोज हो जाएगी, यहाँ से ये प्लांट से अटैच है ही है, और इसके अंदर जूसी मास, इसके अंदर जूसी मास और सॉलिड मास भर जाएगा जो न्यूट्रिशियस फूड होगा। एंड आफ्टर दिस दिस कम्प्लीट ओवरी वॉल इनक्लोज्ड अ स्पेसिफिक फ्रूट, और ओवरी वॉल अपने अंदर जो सारे न्यूट्रिएंट्स को इनक्लूज कर लेगी, इसकी को हम फ्रूट बोलते हैं। एम्ब्रियो पोजेसेस अ रेडिकल और टिनी रूट, अ प्लेम्यूल एंड कॉटिलेडन टू स्टोर फूड। ओव्यूल चेंज इन टू द सीड, ओवरी वॉल फॉर्म्स द फ्रूट। ओके, ओव्यूल चेंज इन टू द सीड, दिस द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है। एंड ओवरी वॉल फॉर्म द फ्रूट, ओवरी चेंजेस इन टू द फ्रूट, द वॉल ऑफ द ओव्यूल फॉर्म द प्रोटेक्टिव सीड कोट और टेस्टा, इसको हम छिलका बोलते हैं। अदर पार्ट्स ऑफ द फ्लावर्स लाइक सेपल्स पेटल्स स्टेमेंस स्टाइल एंड स्टिग्मा टू फॉल ऑफ, बेटा क्या होता है, सेपल्स पेटल्स स्टिग्मा और स्टाइल सारे के सारे गिर जाते हैं। दस ओवरी वॉल फॉर्म द पेरिकार्प, जो ओवरी वॉल होती है उसको पेरिकार्प और फूड वॉल कहते हैं, वो बनाती है। ओव्यूल डेवलप इन टू द सीड, और ओव्यूल सीड में डेवलप हो जाता है। एंड वॉल ऑफ ओव्यूल फॉर्म द प्रोटेक्टिव सीड कोट, ऑन गेटिंग फेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशंस सीड जर्मिनेट टू फॉर्म अ स्मॉल सीडलिंग विच फाइनली ग्रो इन टू द प्लांट। ठीक है बेटा, अब एक प्लांट से फिर से नया प्लांट कैसे बना, आई थिंक एवरी वन कैन अंडरस्टैंड दिस। सीड जर्मिनेशन, बेटा सीड जर्मिनेशन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो आई थिंक इफ दिस वीडियो इज हेल्पफुल देन प्लीज़ लाइक माई वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड ऑल्सो शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स। ओके स्टूडेंट्स।